तो राजस्थान की एक कविता जो राजस्थान का गौरव कहती है, रावल रतन सिंह और महारानी पद्मावती चित्तौड़ की रानी जिन्होंने जौहर किया था, उनके दो सेनानी गोरा और बादल पे नरेंद्र मिश्र ने कविता लिखी है जो मुझे हमेशा इंस्पायर करती है। तो ये कविता मैं पढ़ने जा रही हूँ, देख के पढ़ूंगी और जो भी त्रुटियाँ होती हैं उसके लिए क्षमा प्रार्थी हूँ। तो पढ़ती हूँ। दोहराती हूँ सुनो रक्त से लिखी हुई कुर्बानी, जिसके कारण मिट्टी भी चंदन है राजस्थानी। रावल रतन सिंह को छल से कैद किया खिलजी ने, कालजयी मित्रों से मिलकर दगा किया खिलजी ने। खिलजी का चित्तौड़ दुर्ग में एक संदेश आया, जिसको सुनकर शांति शौर्य का फिर अंधियारा छाया। 10 दिन के भीतर नहीं यदि पद्मिनी का डोला आया, यदि न रूप की रानी को तुमने दिल्ली पहुंचाया, तो फिर राणा रतन सिंह का शीश कटा पाओगे, शाही शर्त न मानी तो फिर पीछे पछताओगे। यह दारुण संवाद लहर सा दौड़ गया क्षण भर में, यह बिजली की तरह क्षितिज में फैल गया अंबर में। महारानी हिल गई, शक्ति का सिंहासन डोला था सत्य तो मजबूर जुल्म विजयी सर्व में बोला था। रुष्ट हुए बैठे थे सेनापति कोरा रणधीर, जिसके भय से खाती थी खिलजी की शमशीर। अन्य अनेकों मेवाड़ी योद्धा रण छोड़ गए थे, रतन सिंह से संधि नाता तोड़ गए थे, पर रानी ने प्रथम वीर गोरा को खोज निकाला। वन वन भटक रहा था मन में तिरस्कार की ज्वाला। गोरा से पद्मिनी ने खिलजी का पैगाम सुनाया, मगर वीरता का अपमानित ज्वर नहीं मिट पाया। बोला मैं तो तुझ हूँ राजनीति क्या जानूं, निर्वासित हूँ राज मुकुट की हट कैसे पहचानूं। बोली पदम में नहीं वीर क्रोध करने का, अगर धरा की आन मिट गई घाव नहीं भरने का। दिल्ली गई पद्मिनी तो फिर पीछे पछताओगे, जीते जी राजपूती कुल को दाग लगा जाओगे। राणा ने जो कहा माफ करो सेनानी, यह कहकर गोरा के कदमों में झुकी पद्मिनी रानी। या क्या करती हो गोरा पीछे हटकर बोला, और राजपूती गरिमा का फिर धधक उठा था शोला। महारानी हो तुम सिसोदिया कुल की जगदम्बा हो, प्राण प्रतिष्ठा एक लिंग की ज्योति अग्निगंधा हो। जब तक गोरा के कंधे पर धुर्जय शीश रहेगा, महाकाल से भी राणा का मस्तक नहीं कटेगा। तुम निश्चिंत रहो, महलों में देखो समर भवानी, और खिलजी देखेगा केसरिया तलवारों का पानी। राणा को शकल आने तक गोरा नहीं मरेगा, एक पहर तक सर कटने पर धड़ युद्ध करेगा। एक लिंग की शपथ महाराणा वापस आएंगे, महाप्रलय की घोर प्रभंजन भी ना रोक पाएंगे। शब्द शब्द मेवाड़ी सेनापति का था तूफानी, डमरू शंकर के डमरू में जैसे जागी वीर भवानी, जिसके कारण चंदन है मिट्टी राजस्थानी। दोहराता हूँ सुनो रक्त से लिखी हुई कुर्बानी। खिलजी मचला था पानी में आग लगा देने को, पर पानी प्यासा था बैठा ज्वाला पी लेने को। गोरा का आदेश हुआ सज गए 700 डोले, और बांकुरे बदल में गोरा सेनापति बोले, खबर भेज दो खिलजी पर पद्मिनी स्वयं आते हैं। अन्य 700 सखियां भी वे साथ लिए आती हैं। स्वयं पद्मिनी ने बादल का कुमकुम तिलक किया था, दिल पर पत्थर रखकर भीगी आंखें विदा किया था। और 700 सैनिक जो यम से भी लड़ सकते थे, हर सेनापति था लाखों से लड़ सकते थे। एक एक कर बैठ गए सज गए 700 डोले, मर मिटने की होड़ लग गए मेवाड़ी दल में। हर डोली में एक वीर था 4 उठाने वाले, 5 ही शंकर के गढ़ थे सारे समर मत वाले। बजा कूच का शंख सेनानी ने जयकार लगाई, हर हर महादेव की ध्वनि दशो दिशा लहराई। गोरा बादल के अंतस में जगी ज्योत की रेखा, मातृभूमि चित्तौड़ दुर्ग को फिर जी भर देखा। कर अंतिम प्रणाम चढ़े घोड़ों पर सुमट अभिमानी, देशभक्ति की निकल पड़े लिखने को अमर कहानी, जिसके कारण मिट्टी है चांदन राजस्थानी।
दोहराता हूँ सुनो रक्त से लिखी हुई कुर्बानी। जा पहुँची डोलियाँ एक दिन खिलजी के सरहद पे, उधर दूत भी जा पहुँची खिलजी के रंग महल में। बोला शहंशाह पद्मिनी मल्लिका बनने आई हैं, रानी अपने साथ हुस्न की कलियाँ भी लाई हैं। एक मगर फरियादी उसमें फतक पूरी करवा दो, राणा रतन सिंह से एक बार मिलवा दो। खिलजी उछल पड़ा, कह फौरन यह हुक्म दिया है, बड़े शौक से मिलने का शाही फरमान दिया है। वह शाही फरमान दूत ने गौरा तक पहुंचाया। गोरा झूम उठा, क्षण भर में बादल को पास बुलाया। बोला बेटा वक्त आ गया अब कट मरने को, मातृभूमि मेवाड़ धरा का दूध सफल करने को। यह लोहार पद्मिनी बेश में बंदी गृह जाएगा, केवल 10 डोलियां लिए गोरा पीछे धाएगा। यह बंधन काटेगा, हम राणा को मुक्त करेंगे, घुड़सवार कुल उधर आड़ में ही तैयार रहेंगे। जैसे ही राणा आए सब आंधी बन जाएं और उन्हें चित्तौड़ दुर्ग को सकुशल पहुंचाएं। अगर भेल खुद जाए तो फिर वीर तो पल की देर न करना, और शाही सेना आने पहुंचे पर बढ़ कर रण करना। राणा जाए जिधर शत्रु को उधर न बढ़ने देना, और एक युवक को भी उस पथ पाँव न धरने देना। मेरा लाड लडाले बादल आन न जाने पाए, तिल तिल कर मरना मेवाड़ी मान न जाने पाए। एक ही होगा काका राजपूती अमर रहेगी, बादल की मिट्टी में गौरव की गंध रहेगी। तो फिर आ बेटा बादल सीने से तुझे लगा लूं, हो न सके शायद अब मिलन अंतिम लाड़ लड़ा लूं। ये कह बाहों में भर कर बादल को गले लगाया, धरती कांप गई अंबर का अंतस मन भर आया। सावधान कह पुनः पथ के बड़े गोरा सेनानी, पोंछ लिया झट से मुड़कर बूढ़ी आंखों का पानी। जिसके कारण मिट्टी भी चंदन है राजस्थानी, दोहराता हूँ सुनो रक्त से लिखी हुई कुर्बानी। गोरा की चातुरी चली राणा के बंधन काटे, छांट छांट कर शाही पहरेदारों के सर काटे। लिपट गए गोरा से राणा गलती पर पछताए, सेनापति की नमक हलाली देख नयन भर आए। पर खिलजी का सेनापति पहले से ही शंकित था, वह मेवाड़ी चट्टाने वीरों से अंकित था। वह मेवाड़ी चट्टानों वीरों से आतंकित था। जब उसने लिया समझ पद्मिनी नहीं आई हैं, मेवाड़ी सेना खिलजी की मौत साथ लाई हैं। पहले से तैयार सैन्य दल को उसने ललकारा, निकल पड़ी टिड्डी दल रण का बजने लगा नगाड़ा। दृष्टि फिरी गोरा की मानी, राणा को समझाया, रणमत वाले को रोका जबरन चित्तौड़ पठाया। राणा चले तभी शाही सेना लहरा कर आए, खिलजी की आंखें लाखों तलवारें नंगी पड़ी दिखाई। खिलजी ललकारा, दुश्मन को भाग न जाने देना, रतन सिंह का शीश काट कर ही वीरों दम लेना। टूट पड़े मेवाड़ी शेरों, बादल सिंह ललकारा, हर हर महादेव गर्जा न भेदी जयकारा। निकल डोलियां से मेवाड़ी बिजली लगी चमकने, काली का खप्पर भरने तलवारें लगी खटकने। राणा के पथ पर शाही सेनानी तनिक पड़ा था, पर उस पर तो गोरा हिमगिरी सा अड़ा खड़ा था। कहा जफर मैं एक कदम भी आगे ना बढ़ सकोगे, यदि आदेश न माना तो फिर कुत्ते की मौत मरोगे। रतन सिंह तो दूर न उसकी छाया तुम्हें मिलेगी, दिल्ली की भीषण सेना की होली अभी जलेगी। यह कहकर महाकाल बन गोरा रणहुंकारा, लगा काटने शीश बही समर की में रक्त की धारा। खिलजी की असंख्य सेना से घोरा गिरे हुए थे, लेकिन मानो वे रण में मृत्युंजय बड़े बने हुए थे। पुण्य प्रकाशित होता है जैसे आकृत पापों से,
फूल खिला रहता है संकट कांटों से संतापों से, वो मेवाड़ी शेर अकेला लाखों से लड़ता था। बढ़ा जिस तरफ वीर उधर ही विजय मंत्र पड़ता था। इस भीषण रण में दहली थी दिल्ली की दीवारें, गोरा से टकरा कर टूटी खिलजी की तलवारें। मगर कयामत देख अंत में छल से काम लिया था, गोरा की जंघा पर अली ने छिप कर वार किया था। वहीं गिरे वीर वह गोरा जफर सामने आया, सिर उतार दिया धोखा देकर मन में हर्षाया। मगर वारे मेवाड़ी गोरा का धड़ भी दौड़ा, किया जफर पर वार की जैसे सर पर गिरा हथौड़ा। एक बार में ही शाही सेनापति चीर दिया था, जफर मोहम्मद को केवल धड़ से निर्जीव किया था। ज्यों ही जफर कटा शाही सेना का साहस लर्जा, काका का धड़ देख बादल सिंह महारुद्र सा गरजा। अरे कायरों नीच बागड़ों छल से रण करते हो, किस बूते पर जवान मर्द बनने का दमर भरते हो। यह कहकर बादल उस क्षण बिजली बनकर टूटा था, मानो धरती का अंबर से अग्रशिरा छूटा था। ज्वालामुखी फटा था जैसे दरिया हो तूफानी, सदियां दोहराएंगी बादल की रण की रंग कहानी। अरी का भाला लगा पेट में आते निकल पड़ी थी, जख्मी बादल पर लाखों तलवारें खिंची पड़ी थी। कसकर बांध लिया आंखों को केसरिया पगड़ी से, रंचन डिगा करना वह प्रलयंकर सम्मुख मृत्यु खड़ी से। अब बादल तूफान बन गया शक्ति बनी फौलादी, मानो खप्पर लेकर रण में दौड़ती हो आजादी। उधर वीरवर गोरा का धड़ अरिदल कटा रहा था, और इधर बादल लाशों में भूतल पाट रहा था। आगे पीछे दाएं बाएं जमकर लड़ी लड़ाई, उस दिन समर भूमि में लाखों बादल दिए दिखाई। मगर हुआ परिणाम वही जो होना था, उनको तो कण कण आर्यों के शान से धोना था। मेवाड़ी सीमा में राणा शकुलशल पहुंच चुके थे, गोरा बादल तिल कर रण में खेत रहे थे। एक एक कर मिटे सभी मेवाड़ी वीर सिपाही रतन सिंह पर, लेकिन रंचन आँच न आने पाई। गोरा बादल के शव पर भारत माँ रोई थी, उसके अपने दो प्यारे जैसे ज्वलंत मणियाँ खोई थी। धरा धन्य धन्य धरा मेवाड़ धन्य गोरा बादल बलिदानी, जिसके बल में रहा पद्मनी का सतत अभिमानी। जिसके कारण मिट्टी भी चंदन है राजस्थानी, दोहराता हूँ सुनो रक्त से लिखी हुई कुर्बानी। तो धन्यवाद। ये जो कविता है ये भारती गौरव कहती है कि हमारे पास एक टाइम के बाद जो टेक्नोलॉजी थी, तलवार तीर तक ही हम सीमित रह गए, लेकिन हमारे अंदर का जो जज्बा था, जो हमारे अंदर की भावनाएं होती थी, और बैक ऑफ द माइंड और बैक ऑफ द हार्ट, वो कैसे अपनी विरासतों को आगे लेके चलते थे गौरव को बचाते हुए। तो बहुत कुछ कहती है कविता। तो ऐसी कविताओं को अपने बच्चों को ज़रूर पढ़वाएं। ये साहस ही नहीं, ये आपके बच्चों में एक वीरता का भाव पैदा करेंगी, जो होना बहुत ज़रूरी है। जैसे कि आजकल में बहुत सारे युद्ध हो रहे हैं, दुनिया में बहुत सारी व्यवस्थाएं गड़बड़ चल रही हैं, उथल पुथल मची हुई है। तो एक देशभक्ति और देश प्रेम और देश के लिए साहस होने से देश सुरक्षित होता है। हमें बस अवेयर होकर चलना है। थैंक यू।